चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा पैसेज का, और इस पैसेज को जो करने का तरीका है उसमें हम लोग क्या करने वाले हैं कि पहले हम लोग इनको दो बार पढ़ने वाले हैं इस पैसेज को, और उसके बाद जो है हम लोग इसको पूरे पैसेज को पढ़ने के बाद हम फिर इसको समझने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं पढ़ता हूँ फर्स्ट टाइम, थोड़ा धीरे हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए लेट स्टार्ट। आर्कियोलॉजिस्ट स्टडी ह्यूमन प्री हिस्ट्री एंड हिस्ट्री फ्रॉम द डेवलपमेंट ऑफ द फर्स्ट स्टोन टूल्स एट लोमिकी ईस्टर्न अफ्रीका 3.3 मिलियन ईयर्स अगो अप अंटिल रीसेंट डिकेड्स। आर्कियोलॉजी एज अ फील्ड इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम अ डिसिप्लिन ऑफ पैलियोन्टोलॉजी। द स्टडी ऑफ फॉसिल रिमेन्स, पैलियोन्टोलॉजी द स्टडी ऑफ फॉसिल रिमेन्स, आई थिंक ये कॉमा होगा। ठीक है, आर्कियोलॉजी इज पर्टिकुलरली इम्पॉर्टेंट फॉर लर्निंग अबाउट प्री हिस्टोरिक सोसाइटीज फॉर होम देयर मे बी नो रिटन रिकॉर्ड्स टू स्टडी। प्री हिस्ट्री इंक्लूड्स ओवर 99% ऑफ द ह्यूमन पास्ट फ्रॉम द पैलियोलिथिक अंटिल द एडवेंट ऑफ लिटरेसी इन सोसाइटीज अक्रॉस द वर्ल्ड। Archaeology has various goals which range from understanding culture history to reconstructing past life, ways to documenting and explaining changes in human society through time. The discipline involves surveying, excavation and eventually analysis of data collected to learn more about the past. Archaeology developed out of antiquarianism in Europe during the 19th century and has since become a disciplinary practice across the world. चलिए अब थोड़ा सा फास्ट पढ़ते हैं। Archaeologists study human prehistory and history from the development of the first stone tools at Lomekwi, Eastern Africa 3.3 million years ago until recent decades. Archaeology as a field is distinct from the discipline of paleontology, the study of fossil remains. Archaeology is particularly important for learning about prehistoric societies for whom there may be no written records to study. Prehistory includes over 99% of the human past from the Paleolithic until the advent of literacy in societies across the world. Archaeology has various goals which ranges from understanding culture history to reconstructing past life, ways to documenting and explaining changes in human societies through time. The discipline involves surveying, excavation and eventually analysis of data collected to learn more about the past. Archaeology developed out of antiquarianism in Europe during the 19th century and has since become a discipline practiced across the world. ठीक है दोस्तों, चलिए ये हमने पढ़ा और अब हम लोग जो है नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट पढ़ते हैं दोस्तों। एक बार हम लोग इसको स्लो पढ़ने वाले हैं और उसके बाद जो है हम लोग इसको थोड़ा सा फास्ट पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सिंस इट्स अर्ली डेवलपमेंट वेरियस स्पेसिफिक सब डिसिप्लिन्स ऑफ आर्कियोलॉजी हैव डेवलप्ड इंक्लूडिंग मैरीटाइम आर्कियोलॉजी, फेमिनिस्ट आर्कियोलॉजी एंड आर्कियोएस्ट्रोनॉमी and numerous different scientific techniques have been developed to aid archaeological investigation. Nonetheless, today archaeologists face many problems such as dealing with pseudo-archaeology, the looting of artifacts, the lack of public interest and opposition to the excavation of human remain. ठीक है दोस्तों, ये हमने एक बार स्लो पढ़ा, थोड़ा सा फास्ट पढ़ते हैं।
Since its early development, various specific sub-disciplines of archaeology have developed, including maritime archaeology, feminist archaeology, and archaeoastronomy. And numerous different scientific techniques have been developed to aid archaeological investigation. Nonetheless, today, archaeologists face many problems such as dealing with pseudo-archaeology, the looting of artifacts, a lack of public interest and opposition to the excavation of human remains. ठीक है दोस्तों, तो ये हमने जो है दो बार इसको रीडिंग किया, उससे जो है एक आइडिया हमको लगा कि ये आर्कियोलॉजी के बारे में है. आर्कियोलॉजी जैसे कि आप लोगों को पता है कि साइंस ऑफ एक्सकेवेशंस, किस तरीके से जो पुराने जो सभ्यता है, पुरानी चीज़ों को जो एक्सकेवेट करते हैं, खुदाई करते हैं, उसमें से जो जो पुरानी पौराणिक तत्व, जो पुरानिक हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस की जो कुछ मॉन्यूमेंट्स है, इस तरह की चीज़ों की जो खोज करते हैं, उसको पूरा का पूरा वो जो साइंस है उसको आर्कियोलॉजी कहा जाता है. ठीक है, तो उसके बारे में पूरा डिटेल में इसमें बताया गया है. चलिए अब इसको पूरा जो है हम लोग समझते हैं, स्टार्टिंग से पूरा हम लोग इसको समझेंगे. ठीक है, चलिए शुरू करते हैं. तो इसमें क्या बताया जा रहा है, आर्कियोलॉजिस्ट स्टडी ह्यूमन प्री हिस्ट्री एंड हिस्ट्री. देखो आर्कियोलॉजिस्ट का कार्य क्या होता है, आर्कियोलॉजिस्ट जो होता है वो स्टडी करता है क्या, ह्यूमन प्री हिस्ट्री, इंसानियत की या इंसानों की जो इतिहास है, प्री हिस्ट्री मतलब पौराणिक जो पिछली उनकी इतिहास, किस प्रकार से जो है मानव का जो है उद्गम हुआ, किस प्रकार से इंसान जाति में चेंजेस आए, वो सारी चीज़ें जो है ये स्टडी करते हैं इतिहास के बारे में, ये जो है स्टडी करते हैं डिटेल में. ठीक है, आगे देखते हैं. फ्रॉम द डेवलपमेंट ऑफ फर्स्ट स्टोन टूल एट लोमेक्वी ईस्टर्न अफ्रीका की, सबसे पहले जैसे शुरुआत जो सबसे पहला जो पत्थर का एक औजार बना था, ठीक है, सबसे पहला जो औजार प्राप्त हुआ जिसको कहाँ पर प्राप्त हुआ था, लोमेक्वी में हुआ था, जो कि कहाँ पर है, ईस्टर्न अफ्रीका में है. और ये जो टूल है ये आप देखो कि कब तक 3.3 मिलियन ईयर्स अगो अप अंटिल रीसेंट डिकेड्स है ना, कि ये 3.3 मिलियन ईयर अगो इतने साल पहले जो है ये सबसे पहला जो पत्थर है, टूल जो है स्टोन का बना हुआ, ये जो है ये बना हुआ था. ठीक है, आगे देखते हैं. आर्कियोलॉजी एज अ फील्ड इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम द डिसिप्लिन ऑफ पैलियंटोलॉजी. दोस्तों आर्कियोलॉजी जो है वो अलग होती है, किससे अलग होती है, डिफरेंट होती है, किससे, पैलियंटोलॉजी से. ठीक है, आर्कियोलॉजी और पैलियंटोलॉजी जो है दोनों में अंतर है. देखो इसमें क्या अंतर है, द स्टडी ऑफ फॉसिल रिमेन, कि पैलियंटोलॉजी जो होती है वो फॉसिल रिमेन्स की स्टडी होती है, जो फॉसिल्स वगैरह जो होते हैं, जो प्लांट्स और एनिमल्स जो उनकी डेथ हो जाती है उसके बाद वो पत्थरों के बीच में या चट्टानों में जो दब जाते हैं और उसके कारण उनके जो अवशेष है, उनके बचे हुए जो पार्ट हैं बॉडी के, वो जो हमको प्राप्त होते हैं उसको हम फॉसिल्स कहते हैं. ठीक है, तो इस तरीके से जो फॉसिल फ्यूल या फॉसिल रिमेन्स जो हैं, बचे हुए जो फॉसिल्स हैं, इस प्रकार के जो फॉसिल्स होते हैं उसकी जो डिटेल स्टडी होती है उसको कहा जाता है पैलियंटोलॉजी. ठीक है ना, वो होता है पैलियंटोलॉजी. बट आर्कियोलॉजी किसको कहा जाता है, ह्यूमन प्री हिस्ट्री और हिस्ट्री को स्टडी करने को आर्कियोलॉजी कहा जाता है. ठीक है ना, तो दोनों में जो है अंतर है, दोनों सेम नहीं है, दोनों में डिफरेंस है. चलिए आगे देखते हैं. आर्कियोलॉजी जो है इज पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट फॉर लर्निंग अबाउट प्री हिस्टोरिक सोसाइटी. ये आर्कियोलॉजी जो है मेनली क्यों जरूरी है, कि उससे जो है हमको पता चलता है कि हमारे इतिहास में किस प्रकार से लोग रहते थे. ठीक है, उनका जो क्या तरीका था रहने का, ठीक है, उनका सिविलाइजेशन कैसा था, वो हमको उसके बाद उससे पता चलता है आर्कियोलॉजी से. ठीक है, फॉर हुम देयर मे बी नो रिटन रिकॉर्ड्स टू स्टडी. और जो भी आज हमको जो हमारे इतिहास के बारे में बड़ा पता चलता है वो केवल और केवल ये जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं उनकी जो खोज होती है उससे पता चलता है. क्यों, क्योंकि कोई भी उस समय में इस तरह का कोई रिटन रिकॉर्ड तो था नहीं. ठीक है, ऐसा कोई रिकॉर्ड तो था नहीं जो लिखित में हमारे पास अवेलेबल हो और उसको पढ़ लें हम लोग, है ना. तो जो ये आर्कियोलॉजिस्ट जो इसको जिस प्रकार से स्टडी करते थे उसी के हिसाब से हमको जो है पता चलता था. ठीक है, चलिए. अब प्री हिस्ट्री इंक्लूड ओवर 99% ऑफ ह्यूमन पास्ट, कि
प्री हिस्ट्री में जो है क्या होता है, 99% जो इंसान के बारे में कि इंसान का पास्ट कैसे गुजरा उसके बारे में जो है प्री हिस्ट्री होती है। फ्रॉम दी पैलियोलिथिक अंटिल दी एडवेंट ऑफ लिटरेसी इन सोसाइटीज अक्रॉस दी वर्ल्ड। तो ये देखो इसकी शुरुआत कैसे, शुरुआत जो है स्टोन एज से जिसको पैलियोलिथिक कहा जाता है, वहाँ से लेकर जो है एडवेंट ऑफ लिटरेसी, लिटरेसी मतलब धीरे धीरे जो एजुकेशन की शुरुआत हुई, लिटरेसी मतलब जब इंसानों ने जो है लिखना शुरू किया, ठीक है, लैंग्वेजेस डेवलप हुई वहाँ तक, उस लेवल तक जो है अलग अलग सोसाइटीज़ में उन सब की जो स्टडी होती है वो कहलाती है आर्कियोलॉजी, ठीक है, उस वो आर्कियोलॉजी के अंतर्गत आती है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो ये जो आर्कियोलॉजी है has various goals, आर्कियोलॉजी के अलग अलग उद्देश्य होते हैं, क्या होते हैं, which range from understanding culture history to reconstructing past life। देखो क्या क्या उद्देश्य है कि इनका जो उद्देश्य होता है, एक तो होता है कि हमारे जो कल्चर हिस्ट्री इतिहास का जो किस प्रकार इंसानों का जो कल्चर है कैसा रीति रिवाज जो रहा है उसकी स्टडी करना, और उसके अलावा क्या, रिकंस्ट्रक्टिंग पास्ट लाइफ की पहले की का जो जीवन है उसको समझना कि किस प्रकार से जो पहले के जो आदि मानव या पहले के जो लोग हैं किस प्रकार से वो जीवन यापन करते थे, ठीक है, उनके बारे में पूरा डिटेल में पता करना। उसके अलावा वे टू डॉक्यूमेंटिंग एंड एक्सप्लेनिंग चेंजेस इन ह्यूमन सोसाइटीज थ्रू टाइम, और उसके अलावा वेज टू अलग अलग तरीके जिससे कि वो डॉक्यूमेंट कर सके, जिसको कि ये जो इतिहास में किस प्रकार इनकी जो पुरानी जो सभ्यता रही उसको एक प्रामाणिक एक उसको कर सके, है ना, कुछ डॉक्यूमेंटिंग का मतलब है उसको लिखित में, उसको लिख सके, किताबों में उतार सके और समझा सके, है ना, ये सब के सब जो है आर्कियोलॉजिस्ट के काम होते हैं कि वो समझा सके कि किस प्रकार से जो है हमारे मानव सभ्यता जो है किस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप क्या क्या परिवर्तन आए हैं, है ना, इतिहास से लेकर आज तक जो है ह्यूमन सोसाइटीज़ के अंदर किस प्रकार और कैसे कैसे जो है परिवर्तन आते रहे, वो सब समझाना किसका काम है, आर्कियोलॉजी का काम है, ठीक है, ह्यूमन सोसाइटी। और जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे क्या क्या कैसे कैसे परिवर्तन आया वो सभी परिवर्तन को समझाने का जो काम है वो आर्कियोलॉजी का है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। द डिसिप्लिन इन्वॉल्व सर्वेइंग। अब देखो ये जो आर्कियोलॉजी होती है दोस्तों, इस आर्कियोलॉजी में क्या क्या स्टेप्स होती हैं, क्या क्या कदम आर्कियोलॉजिस्ट जो होता है वो क्या क्या उनको काम करने पड़ते हैं, उनको सबसे पहले वो सर्वे करते हैं जो भी जगह जो पौराणिक इंपॉर्टेंस की है जहाँ पर वो खोज करते हैं, पहले सर्वे करते हैं, ठीक है, उसके बाद जैसे एक्सकेवेशन खुदाई करते हैं, जैसे आप लोगों ने हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो का सुना होगा, है ना, वहाँ पे जो पूरा की पूरी एक शहर वहाँ पर मिला, है ना, वो पौराणिक शहर जो मिला वो शहर जो है वो दबा हुआ था, ठीक है, एक मिट्टी के अंदर दबा हुआ था, उसको लोगों ने पहले सर्वे हुआ होगा, फिर उसके बाद उसको उसकी खुदाई हुई होगी, ठीक है, एक्सकेवेशन हुआ था, कलेक्शन हुआ होगा, धीरे धीरे क्या होता है कि जो डेटा मतलब जो भी रिकॉर्ड्स या डेटा हम उनको कलेक्ट होते हैं उनके पास प्राप्त होते हैं उसका पूरा वो रिकॉर्ड बनाते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं, है ना, और वो कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से जो है उस समय ये वहाँ के जो लोग हैं वो जीवन यापन करते होंगे, एक आइडिया लगता है, जैसे वहाँ पर बहुत सारे ऐसे कॉइन सिक्के मिले हड़प्पा में जो कि अरबी भाषा में जिसमें कुछ लिखा हुआ था, तो इससे कुछ ऐसा समझ में आता है कि उस समय भी जो है अरब के लोग जो है ट्रेड करते थे, हम जो हड़प्पा के लोग और अरब के लोग जो है एक दूसरे से उनमें ट्रेड रिलेशन था, तो एक तरह से एक कनेक्शन होता है कि पता चलता है कि किस प्रकार उस समय चीज़ें होती थी, ठीक है, तो ये सब इन्हीं का काम होता है। आगे देखते हैं, आर्कियोलॉजी डेवलप्ड आउट ऑफ एंटी क्वेरियनिज्म इन यूरोप ड्यूरिंग द 19th century, ठीक है, तो ये एंटी क्वेरियनिज्म जो होता है इसका मीनिंग होता है एक तरह से इसके प्रति रुचि, आर्कियोलॉजी के प्रति या हिस्ट्री जो है इतिहास के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालने की जो रुचि जो कहाँ पर प्रचलित हुई थी, डेवलप हुई थी यूरोप में, और उस जो एक लोगों के अंदर एक सोच जो डेवलप हुई, एक जो समझ जो है लोगों के अंदर यूरोप में डेवलप हुई कि हमको जो है और हमारे इतिहास के बारे में पता करना चाहिए ताकि हमें जो है आगे के लिए एक अच्छा मार्गदर्शन मिलता रहे,
तो ये जो सोच जो यूरोप में डेवलप हुई थी उसके कारण जो है धीरे धीरे आर्कियोलॉजी जो है वो और ज़्यादा आगे डेवलप होती गई, ठीक है। और ये कब हुआ था, 19 सेंचुरी की शुरुआत में, ठीक है। एंड हैज सिंस बिकम अ डिसिप्लिन प्रैक्टिस्ड अक्रॉस द वर्ल्ड। और अब जो है ये पूरी तरीके से आर्कियोलॉजी जो है एक बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से, मतलब एक प्रोफेशनल तरीके से इसको आर्कियोलॉजी को प्रैक्टिस किया जाता है। मतलब इसकी शुरुआत जो है आज से 100-120 ईयर्स पहले ही हुई थी, ठीक है। तो एक तरह से पूरा एक प्रोफेशनली जो है आर्कियोलॉजी इसके इसमें इसको कार्यान्वित किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं इसका, तो आगे देखते हैं, तो सिंस इट्स अर्ली डेवलपमेंट वेरियस स्पेसिफिक सब डिसिप्लिन ऑफ आर्कियोलॉजी। अब ये जो आर्कियोलॉजी आज के दृष्टि से अगर हम देखें तो काफ़ी बहुत डेवलप हो गया है। ये जो साइंस है आर्कियोलॉजी, ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो गया और इसमें जो है बहुत सारे सब डिसिप्लिन, मतलब आप बोल सकते हो कि सब स्टेप्स या फिर सब सब्जेक्ट्स, अलग अलग डिसिप्लिन इसमें आ गए हैं, ठीक है। जैसे हैव डेवलप इंक्लूडिंग, देखो क्या क्या, सबसे पहले जैसे मैरीटाइम आर्कियोलॉजी है ना, इसका मतलब जो समुद्र के अंदर जो खोज करना, समुद्र के अंदर से जो पुरातत्व की जो चीज़ें हैं वो उसकी खोज करना, तलाश करना, उसका पूरा का पूरा एक ब्रांच डेवलप हो गया। और उसी तरीके से ये फेमिनिस्ट आर्कियोलॉजी जो केवल फीमेल क्वीन वगैरह या उससे रिलेटेड चीज़ों की जो तलाश करते हैं, खोज करते हैं, है ना, वो पूरा एक अलग ब्रांच स्ट्रीम हो गया, अलग ब्रांच हो गया। उसी तरीके से आर्कियो एस्ट्रोनॉमी है ना, आर्कियो एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड जो है वो एक अलग ब्रांच डेवलप हो गया। एक तरह से पूरा अलग अलग कोर्स डेवलप हो चुका है, ठीक है ना। और वैसे ही न्यूमरस डिफरेंट अलग अलग साइंटिफिक टेक्निक्स वगैरह भी डेवलप हुई, हैव बीन डेवलप। ये सब क्यों हुआ, टू एड आर्कियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन, ताकि क्या हो कि ये जो इन्वेस्टिगेशन की जो प्रक्रिया हो है ये थोड़ी आसान हो जाए, है ना, खोज करने में बड़ा आसान हो जाए, एक सिस्टमेटिक सिलसिलेवार तरीके से जो है परिणाम प्राप्त किए जा सके। इसलिए जो है अलग अलग ब्रांचेस का निर्माण किया गया, ठीक है ना। तो साइंटिफिक टेक्निक हैव बीन डेवलप्ड टू एड आर्कियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। नॉनदलेस टुडे, और आज अगर हम कहें, ठीक है, तो आज की अगर दिनांक में, डेट में हम बात करें, तो आर्कियोलॉजिस्ट फेस मेनी प्रॉब्लम, मतलब बावजूद इसके, नॉनदलेस मतलब बावजूद इन सब के कि इतनी आर्कियोलॉजी के अंदर इतनी सारी डेवलपमेंट हुई, इतनी तरक्की हुई, उसके बावजूद भी जो है बहुत सारी ऐसी परेशानियां हैं जिसका सामना आज भी आर्कियोलॉजिस्ट को करना पड़ता है, ठीक है। तो कौन कौन सी ऐसी दिक्कतें हैं, जैसे आर्कियोलॉजिस्ट जो है बहुत सारी दिक्कतों का सामना, जैसे कि डीलिंग विद स्यूडो आर्कियोलॉजी। आजकल क्या होता है कि नकली, स्यूडो मतलब फॉल्स, नकली आर्कियोलॉजी, कुछ लोग जो है केवल पैसा कमाने के लिए ऐसी नकली चीज़ों को बना देते हैं और उसको फिर वो दर्शाते हैं कि ये ओरिजिनल है और ये मुझे वहाँ से वो मूर्ति मिली हुई है, और उससे जो है असली जो मेहनत करते हैं उन लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम, उनको दिक्कतें आती हैं। तो एक तो ये प्रॉब्लम जो है स्टूडियो आर्कियोलॉजी का, जो कुछ लोग गलत तरीके से जो है कुछ नई चीज़ें बना देते हैं, उसको दर्शाते हैं कि वो काफ़ी पौराणिक है ना, तो एक वो प्रॉब्लम है। दूसरा लूटिंग ऑफ आर्टिफैक्ट की, जो भी उनको प्राप्त होता है, कुछ मूर्तियाँ वगैरह या जो कुछ बेशकीमती जो चीज़ें उनको प्राप्त होती है उनको जो है लूट लिया जाता है, बहुत सारे जो लुटेरे लोग हैं तो वो भी उनके सामने एक परेशानी है, ठीक है, उनको लूट लिया जाता है जो वो प्राप्त करते हैं। उसके अलावा पब्लिक इंटरेस्ट, लोगों में जो है इसके प्रति, आर्कियोलॉजी के प्रति, या उससे जो खोज होती है, जो डेवलपमेंट होता है, या अपनी हिस्ट्री को जानने के प्रति इतनी ज़्यादा भी जो है रुचि वो विकसित नहीं हुई है, उसके कारण भी जो है इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, ठीक है। उसके अलावा जो है अपोजिशन टू दी एक्सकेवेशन ऑफ ह्यूमन रिमेन्स, ठीक है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जैसे अगर आपको पुरानी खोज करना है, किसी इंसानों के बारे में तलाश करना है, तो इंसानों का जो रिमेन्स है, जैसे पिरामिड ऑफ गिज़ा है, कि सपोज़ आपको उनके ऊपर रिसर्च करना है कि इस गिज़ा में जो है वो जो ममी जो बॉडी है, डेड बॉडी, वो कितने साल पुरानी है या क्या है, तो उसको आप वहाँ जाकर उसकी खुदाई नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि एक लोगों में एक धारणा है, मान्यता है ना, कि उसको वो लोग उसको हाथ भी नहीं लगा सकते, है ना, मतलब उसको टच भी नहीं कर सकते, अशुभ हो जाएगा, या बहुत सारी
सारी चीज़ें हैं या उस एरिया के जो लोग हैं, क्षेत्र के लोग हैं, वो उसको आगे एक्सकेवेशन खुदाई नहीं करने देंगे, तो खुदाई में बहुत सारी दिक्कतें आती है। तो ये सारी दिक्कतों का सामना जो है आर्कियोलॉजिस्ट को करना पड़ता है, ठीक है ना। अब दोस्तों हमने इसको समझा और इसमें हमको एक आइडिया लगा कि ये पूरा का पूरा जो है पैसेज हमारा आर्कियोलॉजी के ऊपर है। इतिहास किस प्रकार से आर्कियोलॉजिस्ट जो है वो इतिहास की स्टडी करते हैं और इतिहास से ये पता करने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से कुछ पीछे के समय में इतिहास में किस प्रकार से लोग रहते थे, उनकी क्या आदतें थी, किस प्रकार से वो चीज़ों का सामना करते थे, क्या उनके जो चीज़ें जो इस्तेमाल किया करते थे, ठीक है, कितने साल पुरानी वो चीज़ें थी, तो वो सारी चीज़ें जो है आर्कियोलॉजी की ब्रांच में आता है। और एक पैलियोथोलॉजी भी जो है वो बेसिकली फॉसिल फ्यूल्स से रिलेटेड होती है, फॉसिल्स के की स्टडी को पैलियोथोलॉजी कहा जाता है। और उसके अलावा जो है इनका क्या कार्य होता है आर्कियोलॉजिस्ट का, वो बताया गया है कि इनका जो मेन काम होता है कि सबसे पहले वो एक पुरानी सभ्यता को समझे और पुरानी जीवन कैसे चलता था उसको समझे, उसके अलावा उसको लिखित रूप में उसके ऊपर बाकायदा पूरा उसको डॉक्यूमेंट उसमें बनाए और लोगों तक जो है वो समझाए भी, है ना, अलग अलग माध्यम से, लाइब्रेरी वगैरह उन माध्यम से, म्यूजियम्स वगैरह के माध्यम से लोगों तक जो भी उनकी खोज है उसको पहुँचाए भी, ठीक है। ये सब इनका उद्देश्य होता था, गोल होता था। और इनका जो तरीका है खोज करने का वो क्या था, सर्वे करते थे ये लोग, फिर उसके बाद खोज करते थे एक्सकेवेशन, और फिर डेटा जो भी उनको प्राप्त होती थी इंफॉर्मेशन उसको पूरा समझते थे, उसको एक साथ कलेक्ट करते थे, ठीक है। तो ये आर्कियोलॉजी की जो शुरुआत है वो यूरोप में हुई थी, ठीक है, 19th सेंचुरी में हुई थी, और उसके बाद धीरे धीरे जो है पूरे वर्ल्ड में जो है ये आर्कियोलॉजी जो है ये फैल गई। और पूरा इसके अलावा जो है इसकी बहुत सारी अलग अलग ब्रांचेस भी डेवलप हो गई, ठीक है, जैसे जिसको सब डिसिप्लिन्स कहा जाता है ना, अलग अलग ब्रांचेस आर्कियोलॉजी की डेवलप हो गई, जैसे कि एक मैरीटाइम आर्कियोलॉजी, ठीक है, या फेमिनिस्ट आर्कियोलॉजी, आर्कियो एस्ट्रोनॉमी, और भी अलग अलग जो है टेक्निक्स वगैरह तरीके जो हैं एक्सकेवेशन खोज करने के या सर्वे करने के डेवलप होते गए, ठीक है। उसके अलावा ये सब तरक्की होने के बावजूद जो है आर्कियोलॉजिस्ट को कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जैसे एक तो स्यूडो आर्कियोलॉजी मतलब फॉल्स आर्कियोलॉजी, जिसमें नकली लोग जो है ऐसी चीज़ों को डेवलप कर देते हैं और उसको पौराणिक बताते हैं। उसके अलावा ये जो चीज़ें हैं उनकी लूट होना, ठीक है, उसके अलावा लोगों में इंटरेस्ट कम होना, और उसके अलावा जो है लोगों जो एक्सकेवेशन के लिए उनको परमिशन आसानी से नहीं मिल पाना, तो ये सब के सब जो है दिक्कतें का सामना करना पड़ता है। चलिए दोस्तों, तो ये हमने जिस प्रकार से समझा इससे आप लोगों को समझ में आया होगा कि क्या एग्जैक्टली ये पैसेज हमारा किसके बारे में है, आर्कियोलॉजी के बारे में है, किस प्रकार से आर्कियोलॉजी को क्या क्या चैलेंजेस फेस करने थे, सभी उस वो सब चीज़ें इसके अंदर दी हुई है, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं हम लोग सीधा क्वेश्चन की ओर, और क्वेश्चन नंबर 71 जो है आपका दोस्तों, द पर्पस ऑफ आर्कियोलॉजिकल स्टडीज इज डिफरेंट फ्रॉम पैलियंटोलॉजी विच मेनली डील्स विथ, देखो इसका क्या होगा, बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ है हमारे पैसेज में भी कि आर्कियोलॉजिकल स्टडीज़ का जो पर्पस है, आर्कियोलॉजी जो पढ़ते हैं उसका जो उद्देश्य है वो पूरी तरीके से अलग है, डिफरेंट है, किससे डिफरेंट है, पैलियंटोलॉजी से, ठीक है ना, पैलियंटोलॉजी से डिफरेंट है, और विच मेनली डील्स विथ, ठीक है, तो जो पैलियंटोलॉजी जो है वो किसके किससे डील करती है ये आपको याद रखना है, ठीक है, कि विच मेनली डील्स विथ, ये पैलियंटोलॉजी जो है ये किससे डील करती है, तो देखो इसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि आर्कियोलॉजी जो है इसका पूरी तरीके से पैलियंटोलॉजी से अलग है, और ये जो है पैलियंटोलॉजी डील करती है फॉसिल रिमेन से, जो फॉसिल फ्यूज है उसकी स्टडी करने से वो डील करती है, मतलब फर्स्ट हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों, बिल्कुल इजी है, पैसेज के अंदर दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, वेयर डज द सेंटर ऑफ लर्निंग ऑफ आर्कियोलॉजी स्टडीज लाइज इट, कि ये जो सेंटर ऑफ लर्निंग ऑफ आर्कियोलॉजी स्टडी, तो ये आर्कियोलॉजिकल स्टडी को जो सीखना या उसको और गहराई से समझना वो कहाँ पर होता है, ठीक है, तो प्री मॉडर्न सोसाइटी, प्री मॉडर्न का मतलब होता है ये मॉडर्न है, आर
और एन, मतलब अभी अभी की सोसाइटी जो 19th सेंचुरी की उसकी बात हो रही है, या कंटेम्प्रेरी सोसाइटी मतलब सेम सेम टाइम की सोसाइटी, ऐसी सोसाइटीज मतलब अभी के दौर की सोसाइटी। यहाँ पर कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है अभी के दौर की, सेम दौर की, उसी दौर की सोसाइटी जिसमें हम अभी जी रहे हैं, ठीक है, मतलब अभी 21st सेंचुरी की सोसाइटी उसकी बात नहीं हो रही है, और ना ही मॉडर्न सोसाइटी की बात हो रही है, ठीक है। ये बात देखो, ये आर्कियोलॉजी की, ये लोग किसकी खोज करते हैं, बिल्कुल जो बहुत ज़्यादा पौराणिक हो, पुरानी जो सोसाइटीज़ हैं पहले के समय में, आज से मतलब 10,000 साल पहले या 5,000 साल पहले, बहुत पहले के टाइम जो है, लोग किस प्रकार से रहते थे, क्या उनकी सभ्यता थी, कैसे उनका रहन सहन था, कल्चर था, रिलीजन था, वो सारी चीज़ें जो है उसकी जो स्टडी है उसको वो आर्कियोलॉजी के अंदर आता है। मतलब यहाँ पर जो है प्रिमिटिव सोसाइटी की बात हो रही है, ठीक है ना, किसकी, प्रिमिटिव सोसाइटी की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, विच वन ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन सजेस्ट द गोल ऑफ आर्कियोलॉजिकल स्टडीज़, की भाई ये जो आर्कियोलॉजिकल स्टडीज़ होती है इसका उद्देश्य क्या है, गोल क्या है। तो इस पैसेज में दिया हुआ है दोस्तों, कुछ गोल्स के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि देखो इसकी जो गोल है, क्या क्या गोल्स हैं इसके, यहाँ पर दिया है वेरियस, नहीं इधर दिया हुआ है, ये देखो इनके अलग अलग गोल्स हैं, ठीक है, जिसमें है कि एक तो अंडरस्टैंडिंग, समझना कल्चर हिस्ट्री को, ऑफ रिकंस्ट्रक्टिंग किस तरीके से पास्ट की जो लाइफ है, पुरानी जो पहले के समय का जो जीवन है वो किस प्रकार से डेवलप हुआ, वो उसकी उसकी स्टडी करना, वो मेनली गोल है, ठीक है। तो इसमें क्या है, अंडरस्टैंडिंग अभी की सेंचुरी आर्ट, 21वीं सदी के बारे में समझना नहीं, ये तो अभी मॉडर्न का हो गया। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ कंटेम्प्रेरी कल्चर, कंटेम्प्रेरी का मतलब भी सेम टाइम वाला कल्चर, उसको डॉक्यूमेंट करना, उसको फिल्माना एक तरह से, उसको उसकी उसके ऊपर बुक तैयार करना, ठीक है, लिखित में उसको तैयार करना। स्टडी ऑफ फॉसिल रिमेन, ये तो पैलियंटोलॉजी का काम है, ये आर्कियोलॉजी का काम नहीं है, ठीक है। तो इसका जो काम है वो क्या है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ वेज ऑफ लाइफ ऑफ पास्ट, पूर्व की, पास्ट की जो जीवन है उसके जो तरीके हैं उसको फिर रिकंस्ट्रक्ट करना, उसको समझना कि किस प्रकार से पहले के लोग जो है वो अपना जीवन यापन करते थे, वो समझना, वो होता है इसके, इसका मुख्य गोल, ठीक। विच वन ऑफ दी सब डिसिप्लिन्स ऑफ आर्कियोलॉजी, कि कौन कौन से जो है आर्कियोलॉजी के सब डिसिप्लिन है, तो इन चारों में से कौन कौन से हैं, देखो दोस्तों पैसेज के अंदर कौन कौन से दिए हुए हैं, ये जो सारे हैं देखो सब डिसिप्लिन्स हैं, जिसके अंदर क्या क्या है, एक तो है मैरीटाइम आर्कियोलॉजी, फिर फेमिनिस्ट आर्कियोलॉजी, आर्कियो एस्ट्रोनॉमी, न्यूमरस और भी दूसरे टेक्निक, तो ये तीन इसमें दिए हुए हैं, मैरीटाइम, फेमिनिस्ट और आर्कियो एस्ट्रोनॉमी, ठीक है। तो हमको देखना है इसमें, ये यहाँ पर दिया हुआ है देखो, तो फेमिनिज्म तो यहाँ पर नहीं दिया है, फेमिनिस्ट आर्कियोलॉजी दिया हुआ है, फेमिनिज्म एक अलग चीज़ होता है, ठीक है, रिलेटेड टू वुमेन्स वो होता है, एस्ट्रोनॉमी भी नहीं दिया है, आर्कियो एस्ट्रोनॉमी लिखा हुआ था उसमें, ठीक है, केवल एस्ट्रोनॉमी नहीं लिखा था, तो यहाँ पर मैरीटाइम आर्कियोलॉजी इसमें लिखा हुआ है, ठीक है, बाकी का कुछ भी नहीं लिखा है, ठीक है, इनकम्प्लीट है, इसका मतलब सी वाला जो है एग्जैक्टली हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, व्हाट प्रॉब्लम डू द आर्कियोलॉजिस्ट फेस ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, देखो ये भी साफ साफ दिया हुआ है कि आर्कियोलॉजिस्ट जब इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो उन्हें क्या क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, देखो रेजिस्टेंस टू एक्सकेवेशन एक्टिविटीज, कि जब वो खुदाई करने जाते हैं तो वहाँ उनको जो है विरोध का सामना करना पड़ता है, वहाँ के लोग जो है लोकल वो मना करते हैं, वहाँ की जो अथॉरिटीज़ हैं वो उनको वंचित मना करती है, तो ये हो सकता है बिल्कुल। फाइनेंशियल बर्डन इतना उसके बारे में नहीं बताया गया है पैसेज में, लैक ऑफ पॉलिटिकल सपोर्ट इसके बारे में कोई बात नहीं की गई है, और पर्सनल बिलोंगिंग की चोरी, अपनी खुद की जो पर्सनल चीज़ें हैं उनकी चोरी, इसका भी कोई भी विवरण पैसेज के अंदर नहीं दिया है। इसके बारे में बात हुई है कि एक्सकेवेशन की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको उसमें क्या आती है, बाधा उत्पन्न होती है, ठीक है, तो ये जो है हमारा ए वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पैसेज के हमारे 5 क्वेश्चंस पूरे हुए, और अब 76 वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपका जंबल्ड सेंटेंसेस का क्वेश्चन है, 4 सेंटेंस आपके सामने दिए हुए हैं, चलिए देखते हैं इसका जो तरीका है, इसको जो है हम
रीअरेंजमेंट, ठीक है ना, रीअरेंजमेंट के ये क्वेश्चंस हैं। इसको करने का तरीका है, सबसे पहले हम देखें कि स्टार्टर हमारा क्या है, ठीक है। उसके अलावा जो है पेयरिंग, पेयरिंग हमको करना है, ठीक है। अब आप देखें कि हमारे जो ऑप्शंस है इनमें चारों में जो है ए है, मतलब शुरुआत जो है वो किससे हो रही है, ए से हो रही है, मतलब स्टार्टर जो है वो हमारे पास पहले से है। बहुत ही समझ के, बिल्कुल डीप में उसका मीनिंग समझ के तो हमको करना है दोस्तों, क्योंकि ये आपको इतना इजी लग रहा है लेकिन है नहीं, कंफ्यूजिंग है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ए क्या लिखा है, एवरीथिंग वेंट वेल फॉर द फर्स्ट 10 miles, कि पहले 10 mile तक तो कोई भी दिक्कत नहीं आई, सब कुछ बढ़िया चला, है ना। जब पहले 10 mile तक जब गए आगे बढ़े तो वहां तक तो कोई भी परेशानी नहीं आई। आगे क्या, फिर है ना, फिर क्या होगा, द ब्रेक डिड नॉट वर्क। देखो एवरीथिंग वेंट वेल फॉर द फर्स्ट 5, उसके बाद ब्रेक्स डिड नॉट वर्क, कि ब्रेक्स जो है वो काम नहीं कर रहे। अब यहाँ कुछ और बोला जा रहा है, यहाँ जो है पहले 10 mile जो है वहां तक सब कुछ ठीक चला लेकिन उसके बाद ब्रेक काम नहीं किया। बट हमको कैसे पता कि ये यहाँ पर कोई वाहन है उसकी उसमें जा रहा है, ये भी हो सकता है कि पैदल जा रहा है। अब पैदल अगर हम जाएंगे तो उसमें कौन से ब्रेक्स लगेंगे, है ना, मतलब एक स्पेसिफाई नहीं हो रहा है कि इसके बाद जो है ए के बाद बी आने वाला है, ये जो है स्पेसिफाई नहीं हो पा रहा है। तो ए और बी का जो है ना पेयर नहीं बनने वाला है, ठीक है, ए और बी का पेयर आपको नहीं बनेगा। इसका मतलब ये ऑप्शन जो है हमने क्रॉस आउट कर दिया। आप खुद पढ़ो, एवरीथिंग वेंट वेल, सब कुछ अच्छा गया फर्स्ट 10 mile तक, है ना। अगर यहाँ पर अगर होता, सपोज ये द ब्रेक्स भी होता मान लो, तो पहले देन आता कि भाई इतने वेंट वेल, पहले 10 mile चलने तक तो या सब कुछ ठीक चला, लेकिन फिर, लेकिन फिर देन आने वाला है ना, तो ये तो डायरेक्ट द ब्रेक हो गया, मतलब ए बी का हमारा पेयर नहीं बन रहा है। एंड देन, तो देखो एंड देन दोस्तों, एंड जब भी हम लगाते हैं तो एंड के इधर भी जो है सेम सेंस का सेंटेंस होता है और उसके दूसरे तरफ भी जो है एक ही सेम सेंस का सेंटेंस होता है। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है कि एवरीथिंग वेंट वेल, सब कुछ अच्छा गया पहले 10 mile तक, और अब ये जो एंड के बाद जो सेंटेंस रहेगा ना, ये भी पॉजिटिव सेंस का होना चाहिए, ठीक है। क्यों होना चाहिए, क्योंकि ये हमारा एकदम पॉजिटिव सेंस का है। मैंने क्या कहा, याद रखो एंड जो है, एंड के दोनों तरफ हमेशा सेम सेंस होता है, क्या होता है, सेम सेंस होता है, ये आप याद रखो बस। अलग अलग सेंस के सेंटेंस नहीं आते, मान लो इधर एक वर्ड है तो इधर भी एक वर्ड होगा। अगर मान लो यहां पर एक एडजेक्टिव है, यहां पर एक एडजेक्टिव है तो यहां पर भी एडजेक्टिव होगा, ठीक है। इस तरीके से अगर ये पूरा सेंटेंस है और वो पॉजिटिव सेंस में है तो इधर वाला जो सेंटेंस होगा वो भी आपका पॉजिटिव सेंस में होने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। इसका मतलब अगर यहाँ पर पहले 10 mile तक सब ठीक चला और उसके बाद और भी कुछ ठीक चला, इस तरीके से बोला जाना था, मतलब एंड वाला जो है ना आपका पेयरिंग नहीं है, ठीक है, ए और सी का आपका पेयरिंग नहीं है, तो ये भी रॉन्ग हो गया और हमारा जो आंसर है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी वाला हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखो आप पढ़ो कि एवरीथिंग वेंट वेल फॉर द फर्स्ट 10 mile, कि पहले 10 miles तक तो जो है सब कुछ ठीक चला, फिर क्या हुआ, देखो फिर आई केम टू स्टीप हिल, फिर मैं पहुंच गया, कहां पर पहुंच गया, स्टीप एकदम बिल्कुल नुकीली जो है हिल, पहाड़, खड़ी चोटी पर जो है वो उसके पास में पहुंच गया। और उसके बाद क्या हुआ कि एंड देन, और फिर देखो ये देन आया, फिर आगे एंड देन द ट्रबल स्टार्टेड, और उसके बाद जो है असली मुसीबत जो है वो शुरू हुई। क्या शुरू हुई, द ब्रेक्स डिड नॉट वर्क, कि ब्रेक जो है उन्होंने काम करना बंद कर दिया, ठीक है, तो तब वो मुसीबत शुरू हो गई, ठीक। मतलब ए डी सी और बी जो है वो हमारा एब्सोल्युटली राइट है, बी वाला हमारा आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, एक्सप्लेनेशन हेल्प स्टूडेंट लर्न थिंग्स इन अ बेटर वे। चलिए ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें हमको जो है वर्ड रिप्लेसमेंट का आपका ये क्वेश्चन है। मैं बताता हूँ कि ये जो वर्ड है कौन सा, बेटर वे, इसका हमको एक वर्ड रिप्लेस करना है, ठीक है। इसको बताना है कि ये जो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं इसमें से कौन सा वर्ड इस पोजिशन में परफेक्टली प्लेस हो सकता है।
ठीक है, ये आपको क्या करना है कि बेटर वे का हम क्या सब्स्टिट्यूट यहाँ लगा सकते हैं, इन चारों में से बेटर वे के बदले जो है कौन सा वर्ड हम लोग लगा सकते हैं वो आपको देखना है। देखो क्या लिखा हुआ है कि एक्सप्लेनेशंस हेल्प स्टूडेंट्स लर्न थिंग इन अ बेटर वे, कि बेटर के बदले हम लोग क्या लगा सकते हैं। चलिए वे भी नहीं होगा, केवल बेटर जो है हमारा अंडरलाइन पार्ट है। ठीक है, चलिए बताइए क्या होगा चारों में से इसके बदले, कि एक्सप्लेनेशन जो है वो हेल्प कर सकता है बच्चों को कि वो चीज़ों को याद करें कैसे, बहुत ही बेहतर तरीके से, है ना, बेहतर तरीके से। तो बेटर का रिप्लेसमेंट क्या होगा, इन अ एक्यूरेट वे, ठीक है, ये होगा, या ट्रांसपेरेंट वे होगा, या ब्राइट वे होगा, या ल्यूसिड वे होगा। ल्यूसिड का मतलब क्या होता है, ल्यूसिड का मतलब होता है ईजी टू अंडरस्टैंड, ठीक है, ईजी टू अंडरस्टैंड होता है। ठीक है, एक्यूरेट का मतलब होता है एकदम प्रॉपर, ठीक है, और ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है पारदर्शी, बिल्कुल पारदर्शी तरीके से। और ब्राइट मतलब जो है होनहार, ब्राइट का मतलब होता है होनहार होता है, ठीक है, एक एक तरह से लाइट होता है, चमकीला होता है उस सेंस में। तो इसका जो राइट हमारा रिप्लेसमेंट क्या लग रहा है, ल्यूसिड, ये इसका बेटर का सिनोनिम भी हो सकता है। ठीक है, ल्यूसिड वे, कि एक्सप्लेनेशन हेल्प स्टूडेंट लर्न थिंग्स इन अ व्हाट वे, ल्यूसिड वे, क्योंकि ल्यूसिड का मतलब होता है इजी टू अंडरस्टैंड, इस तरीके से कि वो आसानी से चीज़ों को क्या कर सके, समझ सके। ठीक है, तो ए वाला जो है हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए इस वर्ड का जो है आपको बताना है एंटोनिम्स, और ये क्या है, मॉर्बिड। दोस्तों मॉर्बिड का सीधा सीधा मीनिंग होता है अनहेल्दी, क्या होता है, अनहेल्दी। तो अनहेल्दी अगर होता है तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, एंटोनिम क्या हो जाएगा, हेल्दी हो जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से आपको याद रखना है, वोकेबलरी है ये आपका और पता होना चाहिए आपको। ठीक है, मॉर्बिड मतलब अनहेल्दी। ठीक, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट का है। दोस्तों इसमें जो है एक डायरेक्ट टेंस का सेंटेंस आपके सामने है, ही सेड टू माय ब्रदर लेट अस गो टू द सी शोर फॉर अ चेंज। अब देखो, ही सेड टू माय ब्रदर, उसने मेरे भाई से कहा कि लेट अस गो टू, देखो आपको ना इसका सेंस समझना पड़ेगा कि इसमें क्या हो रहा है एग्जैक्टली, वो क्या हो रहा है, मतलब वो एडवाइस दे रहा है, है ना। कभी भी इस तरह के जो सेंटेंस हैं आपके, जिसको हम क्या बोलते हैं, ये जो आपके सेंटेंस होते हैं दोस्तों, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। ठीक है, इंपेरेटिव सेंटेंस है जिसमें शुरुआत किससे होती है, वर्ब से होती है, और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है, ठीक है, और उसके बाद जो है अदर वर्ड्स होते हैं। ठीक है, तो ये इस तरीके से, तो आपको जो है ना इसका सेंस समझना पड़ेगा। देखो सेंस में आपको ये पता करना पड़ेगा कि ये कोई ऑर्डर है, ठीक है, या कोई रिक्वेस्ट है, ठीक है, या कोई एडवाइस है, या कोई सजेशन है, ठीक है, क्या है, कोई सजेशन है, या कोई क्वेश्चन है, आस्किंग, ठीक है, कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इस तरीके से आपको जो है समझना पड़ेगा उसको। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एक तरह से ये क्या है, सजेशन है। देखो चारों में जो है क्या दिया हुआ है, सजेस्टेड, तो उसने जो है एक सजेशन दिया हुआ है। तो ही सेड टू माय ब्रदर, तो ही सी सजेस्टेड, किसको किसको सजेस्ट किया, टू, तो सजेस्ट के साथ टू आता है। चलिए ये ठीक है, यहाँ तक सबका सही है, ही सजेस्टेड टू माय ब्रदर, टू माय ब्रदर, टू माय ब्रदर, और इसके बाद जो है लेटर्स आया ना, तो दैट भी हम लगा सकते हैं। क्यों, क्योंकि यहाँ पर कोई भी रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है, ठीक है, तो लेट को हटा सकते हैं हम लोग। तो ये दैट तक जो है चारों का सही है, है ना, ही सेड टू माय ब्रदर दैट। अब हमको समझना पड़ेगा कि ही से, उसने मेरे भाई से कहा, तो अब जब उसने मेरे भाई से कहा कि लेट अस गो, देखो यहाँ पर क्या है, अस, अस, अस का क्या मतलब है, कि अस में दोस्तों एक से ज़्यादा व्यक्ति आएगा, कितना आएगा, एक से ज़्यादा आएगा। अब ये एक से ज़्यादा मतलब दो व्यक्ति आ सकते हैं। अब ये दो व्यक्ति कौन कौन हैं, क्या इसका ब्रदर है और इसके भाई के कोई दूसरे दोस्त वगैरह हैं उनकी बात हो रही है, या फिर उसके भाई और उसकी खुद की बात हो रही है,
ठीक है, इन दोनों की बात हो रही है। तो ये दो लोग हैं, एक तो कौन, ब्रदर, और दूसरा ही। लेकिन अब ये जो बोलने वाला है, मतलब जो इनडायरेक्ट फॉर्म में जब हम करते हैं, तो ना तो ही बोल रहा है, ठीक है, ये जो स्टेटमेंट है चारों, ये ना तो ही के द्वारा बोले गए हैं और ना ही माई ब्रदर के, उसके भाई के द्वारा बोले गए, ये किसी तीसरे व्यक्ति के द्वारा बोले गए। तो उस तीसरे व्यक्ति के द्वारा ये दो व्यक्ति क्या हो जाएगा, इसका प्लूरल प्रोनाउन क्या होगा, दे हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। क्या नहीं होगा, वी नहीं होगा। क्यों, क्योंकि वी का मतलब होता है कि जो बोल रहा है थर्ड पर्सन, वो भी इंक्लूडेड है, बट वो थर्ड पर्सन जो नहीं बोल रहा, वो तो केवल बता रहा है, इन्फॉर्म कर रहा है। तो इसके लिए जो है इन दोनों का जो रिप्लेसमेंट है वो क्या होगा, यहाँ पर दे। तो आप बताओ जरा, दे किस में है, है ना, लेट अस, तो यहाँ पर एज इट इज नहीं होने वाला है। वी जो है, मैंने आपको बताया कि वी क्यों नहीं होने वाला है, क्योंकि जो थर्ड पर्सन जो ये बता रहा है उनके बारे में कि हाँ उसने ऐसा उससे कहा, उसके भाई से, तो वो खुद भी इंक्लूड हो जाएगा, तो वो नहीं आने वाला है। तो दे यहाँ पर आने वाला है, तो दे जो है ये यहाँ है, ठीक है, दे कहाँ है, यहाँ है, मतलब सी वाला हमारा राइट आंसर है, बी रॉन्ग है, ए हमारा रॉन्ग है, और डी में हम देखते हैं क्या एरर है। देखो, सजेस्टेड टू माई ब्रदर दैट लेट देम, लेट देम का मतलब होता है उन्हें जाने दो, उन्हें जाने दो, लेट देम गो, उन्हें सी शोर जाने दो। अब ये कौन किससे कह रहा है, मतलब ये इससे नहीं बोल रहा, अपने भाई से नहीं बोल रहा, किसी तीसरे लोगों को बोल रहा है अपने भाई से कि उनको रोको मत, उनको जाने दो, है ना। ये तो आपका मीनिंग से बाहर हो जाएगा, आउट ऑफ मीनिंग हो जाएगा, मतलब आंसर जो है हमारा सी वाला है। देखो आप, ही सजेस्टेड किसको, टू माई ब्रदर, दैट आ गया, और दे क्योंकि इसका अस का दे हो जाएगा, है ना, दे और शुड गो। ये क्या हो रहा है, एक तरह से जब हम किसी को सजेशन देते हैं तो शुड हम लगा सकते हैं, शुड जो है हम लोग एक तरह से क्या, सजेशन, दे शुड गो टू द सी शोर फॉर अ चेंज, कि उनको कहाँ जाना चाहिए, दोनों को कहाँ जाना चाहिए, एक चेंज के लिए जो है सी शोर पर जाना चाहिए। तो शुड जो है सजेशन का इंडिकेशन है, इसलिए वहाँ पर शुड हमने लगा दिया, बट हमारा मीनिंग जो है एकदम एग्जैक्ट वही आ रहा है। ठीक, समझ में आया। चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वापस से जंबल्ड सेंटेंसेस का क्वेश्चन है दोस्तों, रीअरेंजमेंट का ये हमारा क्वेश्चन है, और आप देखें इसमें वापस से सेम हमको ट्रिक लगाना है, है ना। सबसे पहले स्टार्टर हमको देखना है, और उसके बाद जो है पेयर हमको समझना है कि पेयरिंग जो है हमारी किस तरीके से बनने वाली है। चलिए देखते हैं, तो क्या लिखा है इसमें, अच्छा, थ्री ऑफ विच आर जम्बल्ड, ऑलरेडी इसमें दिया हुआ है कि एक स्टार्टिंग में, देखो सभी का जो स्टार्टर है वो ए है, मतलब ए से हम लोग स्टार्ट करेंगे। चलिए पढ़ते हैं, किरित एंड ध्रुव वर स्मॉल बॉयज, कि किरित और ध्रुव जो है वो छोटे बच्चे हैं, छोटे लड़के हैं वो। आगे देखते हैं क्या पेयर बन होगा इनका, सो दे ऑफन रेन इन टू ट्रबल। अब आप मुझे बताओ क्या ए और बी का पेयर बनेगा, आप लोग इसको पढ़ें, समझें और बताएं कि क्या ए बी का पेयर सही होने चाहिए। देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि किरित और ध्रुव जो है वो दो लड़के थे, दे वर टू बॉयज, ठीक है, और इसलिए इसलिए अब वो दो लड़के थे, इसलिए जो है वो मुसीबत में पड़ जाते थे, कि वो इसलिए मुसीबत में पड़ते थे कि वो दो लड़के हैं, ऐसा है क्या, नहीं, कोई पेयर नहीं बन रहा है, ठीक है ना। तो ए बी वाला आप कैंसिल कर दो, ए और बी का जो है आपका पेयर नहीं बनने वाला है। आगे देखते हैं, दे वर नेबर्स एंड दे वेंट टू द सेम स्कूल। देखो यहाँ पर किरित और ध्रुव जो है वर स्मॉल बॉयज, देखो यहाँ पर क्या है, वर पास्ट टेंस में चल रहा है, वो छोटे छोटे लड़के थे, और वो दोनों कौन थे, वो दोनों पड़ोसी थे, और देखो एंड आया तो सेम सेंस, और वो दोनों कहाँ गए, दे वेंट टू द सेम स्कूल, एक ही स्कूल में वो पढ़ने गए, ठीक है ना। इसका मतलब लग रहा है कि ए और सी का पेयर हो सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं ए डी का होगा क्या, ऑन देयर वे टू स्कूल दे डिड ऑल द थिंग्स दैट नॉटी बॉयज डू। देखो ए और डी का पेयर नहीं होगा, सबसे पहले देखो किरित और ध्रुव जो है वो छोटे छोटे लड़के थे, अब ऑन देयर वे टू स्कूल, उनके स्कूल के रास्ते में दे डिड, उन्होंने किया सभी थिंग नॉटी, कुछ ना कुछ मिसिंग लगी रहा है, तो ए डी का पेयर नहीं है, पेयर हमारा जो है ए और सी का हो रहा है। अब दोस्तों ए और सी का पेयर तो मिल गया, लेकिन उसमें भी दो ऑप्शन है। अब आप देखो सी के बाद किसका पेयर है, सी के बाद बी आएगा या फिर सी के बाद डी आएगा, ये हमको डिसाइड करना है,
ठीक है ना। चलिए तो सी का देख लेते हैं, तो देवर नेबर्स, ये तो समझ में आ रहा है कि नेबर्स थे और वो जो है एक ही स्कूल में जाते थे। आगे देखते हैं, देखो एक ही स्कूल में जाते थे और उसके बाद किसकी बात हो रही है, यहाँ पर स्कूल की बात हो रही है कि ऑन देयर वे टू स्कूल, उनके स्कूल के रास्ते स्कूल जाते समय जो है वो सभी हर प्रकार की जो है क्या करते थे, नॉटी बॉयज जिस प्रकार से हरकतें करते थे वो भी सारी हरकतें करते थे, और इसी कारण देखो सो आ गया, इसी कारण जो है वो कई बार जो है मुसीबत में पड़ जाते थे। इसका मतलब आपका ये जो है डी वाला ए सी डी बी एकदम राइट है, ठीक है, सी वाला रॉन्ग हो गया। पढ़े आप ए सी डी बी राइट हमारा आंसर है। किरित और ध्रुव जो है छोटे स्मॉल बॉयज थे, ठीक है, देवर वो नेबर्स थे और कई बार एक साथ स्कूल जाते थे, और जब वो स्कूल जाते थे तो हर प्रकार की शरारती हरकतें करते थे और इस कारण जो है कई बार मुसीबत में पड़ जाते थे, ठीक है। इस तरीके से तो डी वाला जो है हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं 81 वाला क्वेश्चन जो है दोस्तों, ईडीएम का क्वेश्चन है और ये जो रेड पार्ट जो है ये हमारा ईडीएम है, इसका मीनिंग हमको बताना है। His reckless behavior forced me to give him a piece of my mind. बिल्कुल इसका मीनिंग आपको याद रखना पड़ेगा, piece of my mind, मेरे दिमाग का थोड़ा सा टुकड़ा देना, इसका मतलब उसे बहुत डांटना, बहुत फटकार लगाना, बिल्कुल गुस्सा होना उस पर, इस सेंस में इसका मीनिंग होता है और बिल्कुल आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। He don't disturb me, otherwise I'll give a piece of my mind. कि मुझे disturb मत करो वरना मैं अपने दिमाग का एक छोटा सा टुकड़ा तुम्हें दे दूंगा, मतलब मैं तुम्हें डांट लगा दूंगा, फटकार लगा दूंगा, ये मीनिंग है, ठीक है ना। आई टू गिव हिम अ पीस ऑफ माई माइंड, कि उसको बहुत ज़्यादा स्कोल्ड करना, डांटना, फटकारना, ठीक है, ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो दोस्तों, करेक्ट एक्टिव सेंटेंस इसका बनाना है, ठीक है। तो दे बिलीव्ड दैट ही लाइड, इसका एक्टिव बनाना है कि पैसिव बनाना है, टू हैव लाइड, इट वॉज बिलीव्ड, ठीक है, दे बिलीव्ड दे टू हैव लाइट, इट वॉज बिलीव दैट दे लाइट, अच्छा चलिए देखते हैं। तो ये इसका ना पैसिव बनाना है, इसका ना क्या बनाना है, पैसिव, चलिए देखते हैं क्या लिखा है एक्टिव में, दे बिलीव्ड दैट ही लाइट, कि उनको ऐसा लगा कि उसने झूठ बोला, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर he was believed to have lied होगा, क्या होगा, they believed that he lied, उन्होंने ये मान लिया कि किसने झूठ बोला, उसने झूठ बोला, ठीक है। तो he जो है वो हमारा बिल्कुल लग रहा है कि क्या होना चाहिए, अच्छा they believed that he lied, it was he was believed to have lied, they believed that he lied to have lied, अच्छा चलिए देखते हैं। तो इसमें जो है थोड़ा सा हमारा रूल से अलग है, हटकर है। एक चीज़ तो आप समझो कि हम लोग ना ये हमारा जो है ये हमारा मुझे लगता है कि ये आपका पैसिव का ही सेंटेंस है, ठीक है ना, पैसिव वॉइस का ही ये सेंटेंस है। तो ये एक्टिव में हमको इसको चेंज करना है, ये जो सेंटेंस है पैसिव का है और एक्टिव में इसको चेंज करना है, ठीक है। तो एक्टिव में इसको चेंज करना है तो अब इसमें देखो कि ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है, ये क्या है दोस्तों, सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे देखो सेकेंड फॉर्म है ना, सेकेंड है या थर्ड फॉर्म है, चलिए थर्ड फॉर्म है ना, बट हमको जो है अब क्या करना है, पास्ट टेंस में लेना है ना। मतलब एक चीज़ तो डन है, अगर मैं यहाँ पर बनाता हूँ पैसिव और यहाँ मैं लिख देता हूँ एक्टिव, ठीक है। तो इसमें पैसिव में क्या दिया है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, जितनी इंफॉर्मेशन हमारे पास है उतने उस हिसाब से हम लोग इसको शो करने की कोशिश करते हैं। वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो एक चीज़ तो डन है कि, और अच्छा वी टू भी है ना, पास्ट टेंस में है सेंटेंस, किस में है, पास्ट में, मतलब इधर जो है वॉज तो लगेगा, इधर किस में लगेगा, वॉज लगेगा आपका, ठीक है, किसके बाद, सब्जेक्ट के बाद, ठीक है, वॉज लगने वाला है एक्टिव में, है ना, हेल्पिंग वर्ब आएगा वॉज या वर्ब, तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, ही, और ही के पास क्या लग जाएगा, वॉज लग जाएगा, मतलब ये दो चीज़ तो डन है, आने वाली है। तो ही वॉज, देखो ही बिलीव्ड डायरेक्ट वी टू, सेम हो जाएगा ये तो, है ना, वर आपको टेंस चेंज करना पड़ेगा, वी बिलीव्ड, वी कहाँ से आ गया, वी तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, इट वॉज बिलीव्ड दैट दे लाइड,
है ना, इट वॉज बिलीव्ड दैट, देखो इट, इट कहाँ से आया, देखो सब्जेक्ट भी है, सब्जेक्ट ऑलरेडी है हमारे पास, दैट ही लाइट सब्जेक्ट है, अगर सब्जेक्ट नहीं होता, ठीक है ना, अगर सब्जेक्ट हमारे पास मिसिंग होता तो हम लोग इट लगाते, मतलब ये भी रॉन्ग है और डी वाला हमारा राइट हो जाएगा कि ही वॉज बिलीव्ड टू हैव लाइट, ठीक है, ये हमारा जो है नहीं आने वाला है, ये हमारा रॉन्ग, ये डैश नहीं आएगा, तो ही वॉज बिलीव्ड टू हैव लाइट, बिल्कुल इस तरीके से इसको बताना पड़ेगा कि ऐसा यकीन हो रहा है कि उसने जो है झूठ बोला है, ठीक है, ऐसा विश्वास हो रहा है कि उसने जो है झूठ बोला है, ठीक है, तो ये हमारा जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा।